दोस्तों, आज मैं आप सभी को Redmi ईयरफोन हाई डेफिनेशन डायनेमिक पास के बारे में बताने वाला हूँ। Redmi ईयरफोन को जापान ऑडियो सोसाइटी द्वारा हाई रेस ऑडियो के लिए प्रोवाइड किया गया है। ये हाई रेस ऑडियो एल्युमिनियम साउंड चैम्बर लाइट वेट के साथ दिया गया है। इसका नेट वेट 13 ग्राम है। जैक टाइप 3.5 mm। लेंथ ऑफ ईयरफोन केबल 1.25 मीटर है। Inbuilt HD microphone. The high definition wire controller microphone has clear and stable call quality. Allow repeat freely anytime anywhere. Voice flexible cable दिया हुआ है। The Redmi earphone sport 1.25 meter Voice cable which is converting for listening with the portable music device. Mini remote control, pause, play music, answering and calls, converting with the simple press of button. Anti-airwax earplug, 3.5 mm audio jack. Redmi ईयरफोन जिसका वजन केवल 13 ग्राम है। डिजाइन के अलावा एक महीन और नरम सिलिकॉन सामग्री का उपयोग किया गया है, जिसके कारण शानदार अनुभव होता है। Redmi ईयरफोन ₹449 का आता है, जिसका MRP ₹599 है। 10 mm साउंड यूनिट ड्राइवर, डायनेमिक बास, क्रिस्टल क्लियर वॉइस एंड रिफाइंड ट्रेबल दिया हुआ है। इसमें आप केबल देख रहे हैं, बहुत ही शानदार केबल है। इसका लेंथ भी बहुत अच्छा दिया हुआ है और डिज़ाइन भी बहुत अच्छा है। आप इसको यूज कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और अपने कमेंट्स ज़रूर दें।